लेकिन जो मैं मार्केट रेट में दे रहा हूँ जो क्वालिटी, वो क्वालिटी उस रेट में आपको मार्केट में नहीं मिलने वाली। मार्केट में सब लोग टेस्ट करते हैं, वो एक सिंपल टेस्ट करके दिखा रहा हूँ, ये एकदम जो है एकदम लेवल में सरफेस है। अभी समझो मैं इसको समझो मैं गिराऊंगा, ये टूटेगा नहीं। अभी जो इसको इस साइड से भी गिरा के दिखाता हूँ, अगर इसके नीचे कुछ समझो गैप आ गया या फिर कुछ पत्थर आ गया तो टूट जाएगा। ये भी दिखा दो आपको, ये जो टाइल है कैसे भी नहीं टूटेगा इसे, क्योंकि इसके नीचे एक एयर का बबल बन गया है। लेकिन हमारा जो एक्सपेरिमेंट है इस पे नहीं है, क्योंकि ये सब मार्केट में करते हैं, तो इसकी वजह से जो है लोकल से लोकल टाइल भी टूटेगा नहीं। ठीक है, अभी आप देख सकते हो इसके बीच में गैप है, इसके बीच में पूरा गैप है। ये देखो मैं आराम से चढ़ गया हूँ। इस देखो हम दो जने जो है इसके ऊपर साथ में चढ़ेंगे। ये मैं चढ़ गया हूँ। अब ये देखो इतना वेट, ये जो है इतना गैप होने के बाद भी, जो है टाइल जो हमारा वेट ले पा रही है। ये बीच में से कर हो गई है लेकिन टूट नहीं रही है। अभी दोनों का जो वेट है 150 केजी के अराउंड है, 140 से 150 के बीच में दोनों का वेट मिला के। मेरा 75 है, इनका कहीं ना कहीं अराउंड 68 70 आराम से होगा, इससे कम नहीं होगा। तो दोनों का जो 140 150 के बीच में वेट है, बीच में से टाइल कर हो चुकी है, थोड़ा मुड़ चुकी है लेकिन टूटेगी नहीं। अभी जैसे हम उतरेंगे ये टाइल जो अपने नीचे आ जाइए, ये टाइल देखो अपने वापस अपने शेप में एकदम स्ट्रेट हो गई है। तो टाइल का क्वालिटी है।